This time we don't want to present him like a host, because that's what you're going to see on the show. What we have lined up for you instead is him as a celebrity guest on the show. Because at the PC, we've lined up one of his biggest fans who we have sourced through a contest on social media. She has a lot of questions for him. So instead of the host seat, I'm going to suggest that you take the guest seat for the press conference. Can we have the fan, please? The fan is right here, and she's going to do a little introduction of her own before. Hi. This is the biggest opportunity I have ever got to talk to him, to be friends with him, and to know him more. Thank you so much, ZTV. Thank you so much. Give me the mic. Hi, Siddhi. Since you said that you are one of my biggest fans, I hope that you're going to be kind also. You know, you expect fans to be very kind to you. Don't you? All right, so here is Siddhi. Siddhi, by the way, I'll tell you, I got out of here, Siddhi. Siddhi, I'm not very active on social media, but on my Twitter handle, when I read some names, there are some names that you know that you can do anything or any occasion. So, there are 20-25 names that you always keep in mind. There is one name, Siddhi, always. And Siddhi, I'm so happy to have you here, to see you here in person. Trust me, it's completely my honor. Thank you so much, sir, for saying this. Let's start with the questions. Yeah, let's start with the questions. Thank you so much, sir. जैसे कि हम जानते हैं कि ये जज्बात का शो है. First of all fans of you are really excited to know what is जज्बात and what do you have to say about जज्बात and what जज्बात are for you. See, it's just bath that makes a difference. It's just bath that makes a difference, isn't it? Yes. So I hope that all of us we understand this is just bath and just bath too. And what is life without just bath? You know, for me, I think everything starts from just bath. It starts from just bath. It's starting from just bath, and it's all about just bath. Yes. It's going to be about just bath. Yes. So I think what makes us, what we are, who we are, you know, because of our just bath. Our achievements, our failures, our success, the way we live, the way we deal with our life, it's all about just bath. You know, interpersonal relationships, all that we are about, you know, is just bath. So just bath is very, very important for me. Bahut maine rakhta hai mere liye. Ye show bhi maine isiliye maine chuna, kyunki mujhe laga, hum log logon ko jante hain ek tarike se. Hum unhe pehchante hain ek tarike se, ek naam se pehchante hain. Lekin उस नाम के पीछे कौन है, उस नाम वो नाम क्यों है, वो जानना आई थिंक एक बहुत एक्साइटिंग और एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस भी रहेगा. बिकॉज यू मस्ट हैव थॉट कि राजीव खंडेलवाल कैसे मुझसे बिहेव करेगा, मैं बात भी करेगा कि नहीं करेगा, यू नो विल ही गिव मी एनी इंपॉर्टेंस, यू नो विल आई फील लाइक एज इफ आई एम वन ऑफ हिज मेनी फैंस. एंड प्रॉब्ली व्हेन यू कम हियर इज व्हेन यू डिस्कवर द पर्सन, कह रहे यार ये तो बहुत ही नॉर्मल है. आई मीन व्हाई वाज आई फैन ऑफ हिज फॉर द लास्ट सो मेनी इयर्स, व्हिच प्रॉब्ली मे जस्ट हैपन इन द नेक्स्ट few minutes, you know, once you spend some more time with me. So it's all about Jazbat, and I'm very, very happy and proud to be associated with ZTV and of course this show, Jazbat. And we have very able producers on board who are very, very experienced, you know, right from Fazila, from Saul to Sandeep. And we're hoping that we bring out a show which is straight from the heart, which has a connect and a very, very deep human connect. We fans are very excited for your comeback. So what is your take on your comeback? I'm very nervous about my comeback as a host. Please, you have no idea what kind of responsibilities you have as a host, you know. You may just be excited, I'm nervous. So my take is that I'm Same really time. Nervous because this show, it has a very, it's going to be very fluid. Every episode is going to be very, very fluid. You know, aapko pata bhi nahi ki kya hoga us episode mein, because har insaan ki apni ek kahani hogi. Aur aap us kahani se kaise deal karenge, wo kahani kaise nikal ke aayegi samne. So yes, I'm nervous, but at the same time I'm also, to be honest, a little excited for all of those who wanted to see me back, and especially who wanted me to host something. I think there wouldn't have been any better show for me to host than Just Bath. Jaise ki humne dekha ki tagline is sangeen se namkeen tak, so what kind of message you are going to give through this tagline? That from one end to the other end, you'll see the entire spectrum.
You know, आप संगीन भी देखेंगे तो आप नमकीन भी देखेंगे. इट इज़ नॉट जस्ट इट इट वॉन्ट जस्ट बी अबाउट एनी पर्टिकुलर साइड ऑफ एनी सेलिब्रिटी. इट्स गोइंग टू बी फ्रॉम संगीन टिल नमकीन. यू विल सी द एंटायर पर्सनैलिटी, द एंटायर प्रॉबली आई एम होपिंग यू विल सी द एंटायर लाइफ स्पैन ऑफ दैट सेलिब्रिटी टिल यू नो ऑफ हूएवर कम्स एंड हूएवर कम्स ऑन द शो. सो इट्स गोइंग टू बी सुपर एक्साइटिंग. यू आर गोइंग टू ग्रिल देम, राइट? नो, आई एम नॉट गोइंग टू ग्रिल देम. आई एम नॉट द होस्ट. आई एम गोइंग टू बी द दोस्त on the show. So I'm not going to grill anyone. I don't think I have it in me also to grill anyone. I think I will probably just let them open up and maybe steer the conversation, you know, for the, to, and help them to open up even more, probably more than what we know of them. Okay. Let's take some questions from fans, and first from me. You have done some Pakistani serial. There are many Pakistani fans around the world. I just wanted to know whether you have done any special preparations while doing that Pakistani serial, some preparation for language or something like that. बहुत पहले किया था मैंने एक शो जो पाकिस्तान में चला था. करेक्ट. हाँ, थोड़ी बहुत उर्दू सीखनी पड़ी थी. अपने डिक्शन पर थोड़ा काम करना पड़ा था. एंड टू ऑल दोज पीपल हु आर सिटिंग इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, आई वुड जस्ट लाइक टू थैंक देम. एंड आई जस्ट होप दैट वट एवर आई डू and if they've appreciated in the past, I just hope that I live up to their expectations with this show as well. So my love to all those people sitting, our neighbors and people sitting, you know, maybe in the other continents and other countries. So for that show, yes, I did some homework. A fan named Gunjan Mahata wants to know, what's the best suitable theme song for your life? Is it released yet? होंगे कामयाब, होंगे कामयाब, होंगा कामयाब एक दिन. एंड एंड कामयाबी डजंट मीन सक्सेस, बाय द वे, डजंट मीन सक्सेस इन योर करियर. यू नो, कामयाब इज अ मच बिगर टर्म. सो आई थिंक दैट शुड सूट मी द मोस्ट. Unnati Dave wants to know, is if you get a chance, which Bollywood character would you like to play, which is already done? It's a very difficult question. You know, you want to play all the characters, all the iconic characters that you've seen in Bollywood. But if I have to name one, I've always said it, I would love to play Mr. Bachchan, you know, in Shakti. Although I will never, even if I'm given an opportunity, I won't do that, you know, commit that mistake. But if I were to, you know, that's one character that has always appealed to me. But I would rather create characters than, you know, recreate any of the characters which have been done in the past. Would you like to do any comedy films? हाँ, मतलब देखा नहीं इतनी अच्छी कॉमेडी दिखाई थी तुम्हें भी थोड़ी देर पहले. I hope people get the cue when they offer me comedy films. There's a question from Risal Khan. She wants to know, according to you, which actress is look hot? Kritika Kamra, Sunny Leone, and Katrina Kaif. These are her options. Kya comparison? Kritika Kamra is hot. Oh man, Ananya. Yeah, I mean. You know, I wanted to give you an unexpected answer. Kritika is hot because I know her personally, to be very honest. Ekta wants to know. Kabhi Ekta wants to know. She can call me, yaar. A fan named Ekta wants to know. That's even better. Sorry. Is there, while doing any movie or series or serials, क्या ऐसा point था जहाँ पे आपको डर लगा? कोई शॉट देते समय या ऐसे? या हर फिल्म से पहले, हर सीरियल से पहले, हर वेब सीरीज से पहले, हर नए शो, जब भी आप कोई नया प्रोजेक्ट लेते हैं, हर वक्त डर लगता है. यू हैव नो आइडिया. लगता है ऐसा कि जब स्क्रीन पर देखते हैं तो लगता है बहुत कॉन्फिडेंट है. किसी को नहीं मालूम है कि आप पीछे 4 लीटर पानी पी के आए हैं अभी. आपके यू नो, आप अपनी लाइन्स में बिजी रहते हैं. आप पहले दिन बहुत ही अनस्टेबल से रहते हैं बिकॉज यू वॉन्ट टू गेट इट राइट. सो ऑफकोर्स आई हैव बीन नर्वस एंड आई एम, एज आई जस्ट सेड, आई एम वेरी नर्वस बिफोर दिस शो ऑल्सो बिकॉज यू वॉन्ट टू गेट इट राइट. So I will not remember any particular moment, but yes, the first couple of days of your new set, it has a nervous energy. You have a nervous energy. At least I have a nervous energy, and which really works in my favor, I guess. Siddhi, just one little interruption. You have 3
more questions to go. Make it the juiciest and the best and the nicest ones. Okay. Purnima wants to know, what is the funniest way a girl has asked you out? Funniest way? I wouldn't remember. It's a very... You know, one of the ways a girl I had once asked me out was when I was in LA. And she was, of course, Indian. I wouldn't call it funny actually, but she was point blank. You know, in the middle of the night, she was point blank, and she's very simply, very straight. I mean, I like people who can be very straightforward and tell you that, listen, tonight, will you be mine? And I said, no, yeah. I just couldn't give her a, you know, clear-cut answer, but yeah. But I remember that one person who had clearly told, said, looking straight into my eyes, and I still remember that woman. But there have been many other ways, you know. I don't remember, but in particular, when, the funny way, I think. They've all been very romantic ways of asking you out, but the funny way, I don't remember. A question for me. If you were to go in space, who would you take with you and why? Space? I probably won't take an able astronaut with me, you know. So, mujhe at least would help me out there. You know, otherwise, I would be flying randomly. So I would rather take somebody who knows and understands the space. But or else, I think I'd rather be all by myself. I wouldn't want anyone around me when I'm in space. I don't want to waste time talking to somebody or hearing somebody's problem or somebody stopping me. I would rather be myself and enjoy space. And the last one? Last the best one. The hottest question you have. Oddest or hottest? Hottest question, yeah. What was the sexiest question she has? We fans rate you from infinity out of infinity for your khoobsurti, as we say. Archana wants to know, what will you rate for yourself from 1 to 10? I rate myself as 4 on 10. 4 also not because why of so my looks. Low, sir? No, because I know myself. You know, I see myself. My wife sees me every day. She doesn't say every day, you know, you're good looking. So you get the reality check at home, you know. So it's very rare to hear, you're looking good today, you know. So I would rather rate myself 4, and that's the real world that I live in. You know, the kind of world that you guys live in is the real world, probably. But it makes me feel very good. I think if at all I look maybe, you know, 6, 7, 8 on a scale of 10, that's probably because of the love that I get from all of you. And thank you so much for finding me good looking, which I don't believe in. I don't believe. But thank you so much for your love, and thank you so much for coming here, Siddhi. Thank you so much, sir. There are veterans here who will be grilling me. You know, all the nicest questions are going to come now. You know, but these were the questions from a fan, so I could Siddhi, pass I this. Hope you had a lovely time. I had the best time I would have ever had. Lovely. Thank you so much, Siddhi. Thank you so much, Siddhi. Thank you so much. You can step down now. Thank you so much. I request Deepak sir and Fazila to please join us. Fazila, the producer of the show, Fazila Alana from Sol. I request the team to bring one more armchair. We open the house for Q&As, guys. Raise your hands, let us know. Yeah. I will say that, sir, it starts with the sense of sadness, then it becomes a phenomenon. I mean, the truth is that when we start our lives, wherever we start, you know, from that intensity to what you see on the surface, on the, you know, the namkeen ki jab jiski hum baat kar rahe hain. So it's a right mix of intensity, aapka intense periods of your life to the most frivolous moments of your life, I guess. Mere ko lagta hai ki hum simple se complex ki taraf jaate hain. Aisa lagta hai sir aapko? Yes. Sir, mujhe lagta hai ye actual mein it's not about going simple se complex ki taraf ja rahe hain hum log. I think it's just about complex part of your life. It's about the dusra part jo hamari zindagi ka hai. It's got nothing to do with that. It's aap shayad uska matlab samjhe nahi. Sangeen se namkeen ka matlab hai ki sangeen bhi hoga, namkeen bhi hoga. Aapke liye namkeen se sangeen kar denge, sir. But yeah, it is just about the range of emotions. It's got nothing to do with ki aisa nahi hai ki sangeen se hum log namkeen ki tarah padenge. But kehne ka kabhi kabhi aap kuch baaton ko kehte hain ki sangeen se namkeen tak. Hello, Rajiv,
अभी तक आपने कितने एपिसोड आप लोगों ने शूट कर लिए और कौन से गेस्ट को ग्रिल करने में या उनसे बात करने में आपको बहुत मज़ा आया या कुछ उनके बारे में निकालने में मुश्किल हुई? तो हकीकत तो ये है कि यहाँ से जैसे ही हम फारिग होंगे उसके बाद जाके एपिसोड शूट करेंगे. हमें पता नहीं है, अभी हमने कोई एपिसोड शूट नहीं किया हमने जी. उसका एक कारण ये भी था, उसका कारण कि ये शो एक बहुत ही ऑनेस्ट किस्म का शो होने वाला है, तो हम नहीं चाहते थे पहले कि यू नो आप एक बना लेते हैं तो एक ढांचा भी बन जाता है. हम चाहते हैं, और ये मुझसे भी कहा गया है कि हर एपिसोड जो होगा वो एक अपने आप में डिफरेंट एपिसोड होगा, क्योंकि हर कहानी बहुत डिफरेंट होती है. सो हर एपिसोड जाने से पहले मैं, मुझसे अगर कोई पूछेगा कि यार इस शो का मुझे बताओ यूएसपी क्या है, तो बड़ा मुश्किल होगा, बिकॉज वो कहानी कैसे बाहर निकलेगी, कैसे सामने आएगी आपके, यू नो विल बी वेरी वेरी डिफरेंट. ओनली थिंग इज, शायद जो डिफरेंट होगा इसके अंदर वो ये होगा कि बहुत ही ऑनेस्ट किस्म का शो होगा. और मुझे लगता है कि यहाँ पर बैठा हर शख्स, उसकी अपनी एक कहानी है. जो पब्लिक फिगर्स होते हैं उनकी अपनी एक कहानी होती है, और बहुत दिलचस्प कहानियाँ होती हैं, जिसमें जैसे कि हम बात कर रहे थे कि संगीन से नमकीन तक हर पहलू देखने को मिलता है. तो आई थिंक हर एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि जब हम कहानी से जुड़ेंगे तो वो कहानी अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग होगी. इट्स नॉट अबाउट कि कोई कितना पॉपुलर है, कोई कितना कम पॉपुलर है. इट्स अबाउट द स्टोरीज, स्टोरीज दैट वी हैव सीन, वी नो ऑफ देम, वी हैव हर्ड अबाउट देम, एंड नाउ प्रॉब्ली वी आर गोइंग टू सी हु मेड दैट स्टोरी एंड हाउ दैट स्टोरी वॉज मेड. राजीव, मेरा प्रश्न आपसे ये है कि इसमें आप सेलिब्रिटीज़ को लेंगे या फिर आम इंसान को, या किस तरीके के लोग आएंगे जनरली और जिनसे आप बात करेंगे? और दूसरी बात यह है कि जब आप किसी से बात करेंगे तो आप किस चीज़ का ज़्यादा ध्यान रखें ताकि वो शो इंटरेस्टिंग बना रहे? जी, हम बात करेंगे उस आम इंसान से जिसने वो सेलिब्रिटी बनाया है, उस सेलिब्रिटी के पीछे जो आम इंसान है. मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं उनसे बातचीत करूँ और वही हमारे सामने आए. सेलिब्रिटी तो ऑफकोर्स सिर्फ पहचानने के लिए कि आज शो पे कौन आ रहा है, लेकिन जो वो एक आम इंसान, मेरा ऐसा मानना है कि हर पब्लिक फिगर के पीछे एक आम इंसान ही होता है. हम सब आम इंसान हैं, और कोई भी खास स्पेशल नहीं है, कोई खास ब्लेस्ड नहीं है, या कोई खास यू नो फॉर्चुनेट नहीं है. सिर्फ हमारा काम है, जिसकी वजह से हम लोग पॉपुलर हो जाते हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स में हो, चाहे वो इस फील्ड में हो. मेरी कोशिश ये रहेगी कि एज, जैसा कि मैंने कहा कि मैं होस्ट कम दोस्त ज़्यादा रहूँगा शो पर, और मेरी कोशिश ये रहेगी कि हर कंटेस्टेंट, हर गेस्ट अपने दिल से बात करे. वो ये ना समझे कि मुझे, मैं इस समय किसी फ़ैन के सामने बात कर रहा हूँ, या मेरे फैंस मुझे देख रहे होंगे, या मुझे लोग जज करेंगे, या लोग मुझे, मेरे बारे में कोई अटकलें लगाएंगे, या मेरे बारे में कोई यू नो इमेजिनेशन करेंगे. आई वॉन्ट देम टू टेल द वर्ल्ड, मैं चाहता हूँ कि वो दुनिया को अपनी कहानी बताएं, और ऑफकोर्स उनके अच्छे, बुरे, मीठे, यू नो संगीन किस्से, यू नो हर किस्म का पहलू जो होगा उनकी ज़िंदगी का, उस हर किस्म के हर पहलू को मैं छूने की कोशिश करूँगा. और मुझे लगता है, जब मैं, मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस कहता है कि जब हम किसी की कहानी को सुनते हैं तो वो अपने आप में बहुत दिलचस्प होती है, क्योंकि ज़िंदगी में इतनी सारी चीज़ों से हम गुजरते हैं, खासकर वो पब्लिक फिगर जो जहाँ पहुँचे हैं, उनकी जो कहानी होगी वो अपने आप में बहुत दिलचस्प होगी. ये तो मैं गारंटी के साथ में कह सकता हूँ कि जैसे ही कोई इंसान की से मैं बात करना शुरू करूँगा तो हमें हर पहलू मिलेगा जो कि बहुत एंटरटेनिंग भी होगा, और बहुत हो सकता है इमोशनल भी हो. बट आई थिंक बाय द एंड ऑफ इट, हर एपिसोड के बाद में हमें लगेगा कि वाह क्या कहानी थी. हेलो राजीव. हाय. आपने अभी कहा कि आप नहीं जानते कि कौन सेलिब्रिटीज होंगी, मतलब आपको इतना पता नहीं है. तो मुझे ऐसा लगता है कि आप जिस सेलिब्रिटी से बात करेंगे उसके बारे में पहले आपको स्टडी करनी पड़ेगी. अमूमन हम मीडिया वाले ऐसा करते हैं. तो क्या आपके लिए ये ज़रूरी नहीं कि सेलिब्रिटी जो हॉट सीट पे बैठेगा उसके बारे में पहले जान ले? बिल्कुल, मैंने ये तो नहीं कहा कि कितना स्टडी करेंगे. हाँ, उनके बारे में तो मुझे, मैंने ये नहीं कहा कि मुझे नहीं मालूम होगा कि कौन से शो पे आ रहा है. मुझे बिल्कुल मालूम होगा कि शो पे कौन आ रहा है, और प्रॉपर रिसर्च टीम है हमारी, पूरी टीम है, फाजिला की टीम है, यू नो संदीप की टीम है, चैनल की तरफ से एक टीम है जिस पर प्रॉपर रिसर्च हो रही है. और जो भी गेस्ट हमारे शो पे आएंगे उनके बारे में, उनकी ज़िंदगी के हर पहलू को हम पहले पढ़ेंगे, उनके बारे में एक रिसर्च की जाएगी, उसके बाद ही मैं उनसे बातचीत कर पाऊंगा, अन्यथा मैं उनसे कुछ यू नो बात करना मुश्किल हो जाएगा. तो ऑफ कोर्स हर कंटेस्टेंट की एक लाइफ स्टोरी है, जितनी भी हम रिसर्च कर सकें, उनके दोस्तों से, उनके पेरेंट्स से, उनके जहां पे काम करते हैं, उनके यू नो एसोसिएट्स के साथ में, या जहां रहते हैं, उनके नेबर्स से, जितना भी हमें, जितनी भी इन्फॉर्मेशन हमें मिलेगी उन्हें हम जोड़ कर अपने पास में रखेंगे. बट ये शो किसी ग्रिलिंग, मतलब मैं किसी को ग्रिल नहीं करूंगा, मैं किसी की, मुझे किसी की कोई कंट्रोवर्सी नहीं बनानी है, यू नो किसी के ऐसे मुद्दों पे बात नहीं करनी है कि जो
जो कोई स्कैंडल हो या कोई ऐसी बात हो, इट इज अबाउट दैट ह्यूमन बीइंग, उस इंसान की कहानी. राजीव. हाय. जी हाय. अच्छा राजीव, ये शो में आप सारे प्रश्न तो पूछ ही लेंगे जी. जो भी सेलिब्रिटी रहेगा, अभी जैसा क्या होता है आमतौर पे हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में हर रिपोर्टर का एक मकसद रहता है कि आज जो एक हॉट टॉपिक चल रहा है उसके बारे में पूछा जाए, लेकिन हर प्रेस कॉन्फ्रेंस एक रिलेटेड सब्जेक्ट से रहता है. तो आपके ये टॉक शो, विल यू बी एबल टू क्विज देम अबाउट द प्रेजेंट मोमेंट, कहने के जहाँ पे वो इन्वॉल्व इन सम कॉन्ट्रोवर्सी और अदर, क्योंकि क्या होता है कि उनके स्टेटमेंट उस वक्त पे बहुत मायने रखते हैं, पर आज की तारीख में जब इतना डिबेट होता है ऑन ऑल द थिंग्स, तो ये जो चैट शो है टू मेक इट डिफरेंट, यानी तो विल यू टच दो सब्जेक्ट्स, यानी क्या होता है कि एनी सेलिब्रिटी एट एनी गिवन टाइम ही स्टक अप इन सम ऑफ द कॉन्ट्रोवर्सी, मे बी इट इज नॉट ऑफ हिज मेकिंग बट इट इज ऑफ समवन एल्स इज मेकिंग, तो विल यू क्लेरिफाइड ऑन योर दिस डायस एज सच. 200% I will definitely touch and speak to them about anything and everything involved with their life. Wonderful. मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि हम ये बात नहीं करेंगे, बट ऑफ कोर्स मैं किसी को फोर्स नहीं करूंगा. यू कैन पुश देम. जी मैं बिल्कुल, बट 110% वो ऐसा लगे, अधूरा भी लगेगा वो एपिसोड अगर मैं सपोज करें कोई भी अगर गेस्ट आते हैं और उनकी उनसे जुड़ी हुई कोई चर्चा है या कोई कोई इशू है जिसके बारे में हम सब जानते हैं, तो वो एपिसोड भी अधूरा लगेगा अगर उसके बारे में हम चर्चा ना करें. तो ऑफ कोर्स मैं उनसे हर पहलू के बारे में बात करूंगा, मैं ऐसा नहीं है कि हम किसी चीज़ को छोड़ देंगे, बट यू नो एंड अ लॉट ऑफ आंसर्स, जो बहुत सारे सवाल हैं जो हमें नहीं मिले हैं या नहीं मिलते हैं हमें कभी कभी कुछ पब्लिक फिगर्स से, कुछ सेलिब्रिटीज से, आई एम वेरी श्योर कि वो हमें जवाब भी मिल जाएंगे और उनका क्या टेक है उस चीज़ के ऊपर, दैट ऑफ कोर्स विल कम आउट. बट द शो इज अगेन नॉट अबाउट ओनली दैट कॉन्ट्रोवर्सी. इट विल बी वन ऑफ इट. 100% सर, उसमें कोई दोहरा ही नहीं है. क्योंकि क्या होता है, बीइंग अ सेलिब्रिटी उनका एक दायित्व बनता है कि आज व्हेन दे स्पीक ऑन अ पोडियम, यानी फॉर अ चैट शो, फॉर अ टॉक शो फॉर दैट मैटर, गोइंग नेशनल फॉर दैट मैटर, इट मेक्स लॉट ऑफ डिफरेंस. जी 100%. मैंने कहा ना आपको, हर अगर किसी के साथ में कोई ऐसा कोई चर्चा है, कोई चर्चा, कोई स्कैंडल है या कोई कॉन्ट्रोवर्सी है या कोई ऐसा इशू है, करेक्ट, तो 110% उसके बारे में चर्चा होगी, इसमें कोई दो राय नहीं. विश यू ऑल द बेस्ट. जी जी 110%, मैंने कहा ना. राजीव, मेरा सवाल आपसे है. इट्स ओके, आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है. हाय राजीव, हाउ आर यू. मेरा सवाल आपसे, जो जितना भी हमने देखा टीजर को, हम देखा जो हमने ट्रेलर देखा, इट रिमाइंड अस मी ऑफ यू नो व्हाट फारूक शेख साहब हैव डन इन इसी का नाम जिंदगी, ऑन अ वेरी पॉजिटिव नोट, कि एक शख्स की कहानी, उसकी उसके संघर्ष की कहानी और वो कैसे कहाँ तक पहुँचा. यू नो देल बी अ कंपेरिजन, डू यू एग्री विद दिस, देल बी अ कंपेरिजन जो शो के अब जो थोड़ा बहुत समझ में आता है टीजर को देख के, एक पायलट लड़की अपने पिता को बुलाती है और वो आते हैं और देखते हैं कि बच्ची इतनी कामयाब हो गई है, इट मेक यू इमोशनल, देल बी अ कंपैरिजन, डू यू एग्री विद दिस, कि वंस द शो गोज ऑन एयर देल बी अ कंपैरिजन व्हाट फारूक शेख साहब, द ग्रेट फारूक शेख साहब हैव डन. ऑफ कोर्स सर, पहले इस चैनल ने इतना पॉपुलर, इतना हिट, इतना कमाल का शो बनाया था, तो ऑब्वियसली देर विल बी कंपैरिजन, और खासकर टॉक शो उसके बाद में, शायद ये उसके बाद में पहला टॉक शो ऐसा आएगा जहाँ पे हम रूबरू होंगे यू नो किसी सेलिब्रिटी से, कंपैरिजन होगा, लेकिन उससे डर के अगर शो ना करें तो शो कभी बनेगा भी नहीं. सो यू नो, यू नेवर नो कि अच्छे तरीके से कंपैरिजन हो या बुरी तरीके से हो, या यू डोंट नो अबाउट इट, बट देन बिकॉज फारूक शेख साहब ने इतना खूबसूरत एक शो किया, इसका मतलब नहीं कि दूसरा कोई शो नहीं करेगा. सेलिब्रिटीज़ उस टाइम पर कुछ थे, आज भी हम वो कहानियाँ सुनना चाहते हैं. आज नए सेलिब्रिटीज़ आ गए हैं, नए लोग हैं, यू नो इंस्पिरेशनल लोग हैं आज की तारीख में, कोई तो उनसे बातचीत करेगा ना. सो ऑफकोर्स जो फारूक शेख साहब अपने शो पे लेके आए थे वो एक अलग था, फ्लेवर था. जो हमारे चैट शो पे जो फ्लेवर आएगा वो एक डिफरेंट किस्म का फ्लेवर होगा. और मुझे तो कंपेयर, आपने ये एक यू नो एक ही ब्रेथ में हम दोनों का नाम ले लिया, मेरे लिए तो वही बहुत बड़ी बात है. ओके राजीव, आपने ये भी कहा कि जो शख्सियत उसके पीछे होगी, फॉर एग्जाम्पल राजीव खंडेलवाल और उनके पीछे जो शख्सियत है, उनसे बातचीत होगी, तो क्या आपको नहीं लगता कि आपके पीछे भी कोई शख्सियत होगी जो आप यहाँ तक हैं, उनसे भी बातचीत करनी चाहिए ऑन द चैट शो? मेरी शख्सियत बिल्कुल, आपको मेरी शख्सियत भी नजर आएगी उस चैट शो पे, बिकॉज वहाँ पर उनसे एक आम इंसान ही बात कर रहा होगा. राजीव खंडेलवाल तो सिर्फ एक यू नो नाम होगा, बट अदरवाइज आई थिंक उनके सामने एक बहुत आम इंसान बैठा होगा, तभी उनके आज पीछे जो आम इंसान है वो बाहर निकलेगा. तो मेरी शख्सियत तो आप हर एपिसोड में देखते जाएंगे, यू नो मेरे जो रिएक्शंस होंगे या जो मेरे सवाल होंगे उनसे मेरी शख्सियत आपके सामने अच्छी खासी सामने आती ही जाएगी. और रही बात मेरी, तो मे बी यू नो वील हैव एन
या देयर इज अ पॉसिबिलिटी बट द फैक्ट इज मेरी सक्सेस के पीछे सिर्फ मैं ही हूँ सर. मैं किसी को श्रेय नहीं देता हूँ अगर सक्सेस है तो. बट एनी वे या ऑफकोर्स यू नो इट ऑल डिपेंड्स चैनल है यू नो प्रोडक्शन हाउस है यू टू मेक एपिसोड इंटरेस्टिंग यू नेवर नो कभी मेरे सामने ही ऐसा कोई सरप्राइज खड़ा कर देंगे लो जी आज ये होने वाला है तो यू नेवर नो. माय क्वेश्चन इज फॉर यू फजीला. हमने आपके प्रोडक्शन हाउस के जरिए हमने प्रीवियसली भी हमने चैट शोज देखे हैं. वी हैव सीन कॉफी विद करण जिसमें ह्यूमर एंगल भी है. तो क्या हम इसमें भी वैसे कुछ देख सकते हैं और हाउ डिफरेंट इट विल बी. सो ऑब्वियसली यू विल सी एवरीथिंग बिकॉज इट्स द माइरिड ऑफ इमोशंस दैट वी आर लुकिंग एट. दैट्स व्हाई द शो इज कॉल्ड जस्ट बात. इट्स अबाउट दैट. And yeah, the idea is to make it very entertaining. The idea is to actually bring about facts that you say, oh, really? I never knew this about that person. So that's our aim. The aim is also to humanize the celeb, as we've been saying. It's like, who is the person behind the celebrity? So yeah, our aim is definitely prime time, weekend, high on entertainment. But entertainment is not only laughter, is what we're saying. It's a whole... gambit of emotions. Yeah. Also, there are reports that Coffee with Karan is coming back with a new season. I really don't think ZTV will be happy with me if I'm but going to if you can shed some light on it. Yes, it is. Okay. My question is for Deepak. So, why did it took you so long to get another chat show after Jina Isi Ka Naam Hai? Because we were not prepared enough. Now we are prepared enough to launch a chat show. That's the only reason. And we wanted this show with a different kind of a texture. Otherwise, we would have repeated the same brand, but which we are not, because we always wanted to experiment in this genre as well. And now we are prepared to launch this kind of a show. Rajiv is available. The production house is available. All are doing nice preparations. And now we think we are in a space to launch this show. Thank you. Yeah, Mike, hello. My question, ma'am, over here. The question is to you. Yeah, since Rajiv doesn't know who are the celebrities, who are the people he'll be interviewing, so can you tell me or about it? Okay, I don't think he doesn't know. So we've named a few in the press release as well. We're looking at starting with Ronit Roy and Rohit Roy. So we're looking at a mix of television, sports, film. We've got Divyanka and Vivek lined up. We've got... we're looking at, say, Ram and Sakshi later. So we've got a whole host of people that we're looking at getting on the show. We are hoping to get Sindhu maybe and a couple of other sports stars. Maybe with ZTV's help, we can get a politician or two. So we're being ambitious on the show. We're not restricting ourselves at all. Now, Raju, you know these names. Now, can you tell me who you're waiting for? No, I'm just waiting for stories. थोड़ी कोशिश रहेगी कि जो टेलीविजन के सेलिब्रिटीज़ हैं यू नो अक्सर मुझे ऐसा लगता है कि जो फिल्मों के सेलिब्रिटीज़ होते हैं उनको हमेशा एक यू नो प्लेटफॉर्म दिया जाता है. हालांकि मेरे लिए तो सब एक्टर्स हैं. मैं खुद अपने आप को हमेशा एक्टर कहता हूं. मैं ये नहीं कहता कि आप माध्यम से एक्टर बनते हैं, आप अपने काम से एक्टर बनते हैं. बट फिर भी एक डिवाइड हमारे यू नो जनरली मीडिया खासकर मीडिया में होता है कि फिल्म एक्टर टीवी एक्टर, जो कि नहीं होना चाहिए मुझे लगता है. और मुझे उसका एक बहुत बड़ा कारण लगता है कि टीवी एक्टर्स के लिए कभी ऐसा एक शो नहीं बना जहां पर उनको यू नो जहाँ पर हम उनकी कहानियों को बड़े बड़े अंदाज से देखें और उन्हें वो स्थान मिले जो उन जिसको वो डिज़र्व करते हैं. सो मुझे मेरी कोशिश रहेगी कि बहुत सारे टीवी के सेलिब्रिटीज़ भी सामने आए जिनकी जो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, जिनका कंट्रीब्यूशन मुझे लगता है कि कहीं ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू यू नो फिल्म्स. बिकॉज मैं खुद फिल्म्स भी करता हूं, तो मुझे मालूम है कि आप 60 दिन में आपने एक फिल्म की या 60 दिन में आपने 60 फिल्में दी और आप एंटरटेन रोज़ लोगों को कर रहे हैं. आपके पास 4 टेक होते हैं और आपको 4 टेक में एक ओके टेक देना होता है. और फिल्मों में आपके पास में 15 टेक्स का भी एक लग्जरी होती है. आपने आज शूट नहीं किया तो कोई तकलीफ नहीं है. टेलीविजन में आपने अगर शूट नहीं किया तो एपिसोड नहीं जाएगा टेलीकास्ट के लिए. तो बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन, बट फिर भी वो एक डिवाइड हमेशा से लिखा जाता है टीवी एक्टर्स एंड फिल्म एक्टर्स. सिर्फ माध्यम छोटा है जो कि वेस्ट में नहीं होता है. तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि जो जो टीवी एक्टर्स भी आए, मैं उन्हें जो डिज़र्व करते हैं वो स्थान, उनको वो एक you know, we celebrate their achievements in a way people celebrate maybe film actors ki jo ek journey hoti hai. Aur kabhi kabhi bahut takleef hoti hai ki koi 3 filmein jisne ki hain you know aur wo aise platform pe jaake interviews de rahe hain, aur jo TV actor jo pichle 4 saal se aapko entertain kar rahe hain, jo
you know, जो शो नंबर वन रेट हो रहा है, बट प्रॉबली समवेयर उनको वो प्लेटफॉर्म नहीं मिला या उनको वो दर्जा नहीं दिया गया है, विच आई एम होपिंग कि यू नो विद दीज वी चेंज दैट. सचा उनमें से कोई अभी फेवरेट? मेरा कोई फेवरेट? हाँ, ये मेरे सारे फेवरेट सबसे पहले आ रहे हैं, ये रोनित, रोहित, दिव्यांका, यू नो ऑल दीज पीपल, वो यू नो धीरज, दोपहर, ये ऑल दीज गाय जो पिछले कितने सालों से लगातार लोगों का एंटरटेन कर रहे हैं, और कभी कभी तो आपको पता भी नहीं होता है, बिकॉज आप, मैं खुद टीवी नहीं कर रहा हूँ तो मुझे नहीं पता था कि किस हद तक की पॉपुलैरिटी है, मतलब कुछ कैरेक्टर्स की कितनी हद तक की पॉपुलैरिटी, और पिछले कंसिस्टेंट है, ऐसा नहीं कि देर आर फ्लैश इन द पैन, पिछले 3 साल से 4 साल से शोज नंबर वन चल रहे हैं, यू नो, तो देर हैज़ टू बी एन ऑडियंस, देर हैज़ टू बी, हम भले ही कह लें कभी कि यार ये कॉन्टेंट वैसा है, ये कॉन्टेंट वैसा है, बट लोगों को भरपूर एंटरटेनमेंट दे रहे हैं और यू नो लगातार दे रहे हैं. राजीव, सॉरी, आई वुड लाइक टू ऐड समथिंग. ये भी एक सवाल पूछा गया कि इसके पहले क्यों नहीं किया ये शो, अभी क्यों कर रहे हैं, और अभी जो डिस्कशन हुआ, सो कोई एक स्पेशल मोमेंट होता है हमारी फैमिली में, फॉर एग्जांपल घर के एक लड़के का या लड़की का 25वीं सालगिरह का एक ओकेजन होता है, तो कुछ स्पेशल करते हैं हम. ये 25वीं सालगिरह हो चुकी है, अब 26वें साल में जी टी वी ने एंटर किया है, तो इस मौके पर ये हमारी दर्शकों को एक स्पेशल भेंट है, जहाँ पर रोज़ के दिन, हर रोज़ जो किरदार के रूप में दर्शकों को मिलते हैं, उनके किरदारों के पीछे वो इंसान कौन है, ये एक स्पेशल भेंट है हमारे दर्शकों को इस साल. तो दैट ऑल्सो एड्स व्हाट आई मीन व्हाई वी आर लॉन्चिंग दिस शो नाउ. राजीव, हियर. सर नमस्ते. नमस्कार. अच्छा, आप खुद एक सेलिब्रिटी है और हर सेलिब्रिटी की कई तरह की परतें होती है, तो आप कितनी परतें तक पहुँचना चाहेंगे? पढ़ते हैं बात बोल रहे हैं, हर सेलिब्रिटी की एक लेयर होती है, आप बोल रहे हैं, जहाँ तक वो मुझे लेके जाएं, जहाँ तक मुझे अलाउ करें. क्या देखिए, हर इंसान की कहानी होती है, हर हमेशा हमें सेलिब्रिटी की जब कहानी सुनते हैं तो बड़ी एक जूसी सी लगती है कि अच्छा ये हुआ, वो हुआ, उसका ब्रेकअप हो गया, उसका डिवोर्स भी हो गया. आम इंसान का भी होता है, यू नो, आम इंसान के भी अफेयर्स होते हैं, आम इंसान भी अपने यू नो सेपरेट होते हैं, या बच्चों से दूर हो जाते हैं, या यू नो ऑल दोस इमोशन जो हम सब जिनसे गुजरते हैं, जैसे ही वो इमोशन किसी सेलिब्रिटी के साथ में जोड़ता है तो वो सडनली बहुत मसालेदार दिखता है. मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं लोगों को ये भी शायद दिखाऊं कि उनकी लाइफ में अगर कोई डाउनफॉल या कोई पर्सनल लाइफ में कोई अगर सेटबैक रहा है, तो वो एक इसलिए रहा है क्योंकि वो एक आम इंसान है, और उस पर हम लोग जितनी अपनी एक अपनी प्रतिक्रियाएँ देते हैं, या हम उसके बारे में बात करते हैं, अरे नहीं नहीं उसका तो उसके साथ में अफेयर था, उसका तो ये था, कोई नहीं जानता कि रियल लाइफ में हो सकता है कि प्रॉब्लम्स हुई हैं उनकी लाइफ में, हो सकता है कि वो किसी दौर से गुजर रहे हो, कोई भी इंसान किसी दौर से गुजर रहा हो, तो जहाँ तक वो मुझे लेकर जाना चाहेंगे या अलाउ करेंगे, मैं वहाँ तक जाऊँगा. और आपने खुद असंख्य इंटरव्यू दिए होंगे, तो सवाल जो आपका, वो अनुभव यहाँ आपको कितना काम आने वाला है? जी बहुत आएगा, इसमें कोई दोराय नहीं है. मैं ये भी जानता हूँ कि एज अ पब्लिक फिगर जब मुझसे कोई सवाल पूछा जाता है तो मैं जानता हूँ कहाँ पर मुझे रुकना है, या कहाँ मुझे रोकना है, या क्या मुझे नहीं बोलना है. बट ये सवाल जब मुझसे चार दीवारी में पूछे जाएंगे, शायद मैं आपको तीसरी लेयर भी खोल दूं, जब मैं और आप कभी बैठेंगे और आप मुझसे पूछेंगे, तो वो चार दीवारी में जब आप एक आम इंसान से बात करते हैं, तब आप शायद भूल जाते हैं कि आप एक पब्लिक फिगर हैं और आपको लोग सुनने वाले हैं, आप एक दिल से बात करते हैं, तो वो बात जो दिल से दिल तक आती है, मेरी कोशिश है कि मैं बिल्कुल वैसे ही बातचीत करूं उनके साथ में, और वो चूंकि चार दीवारी में होगी तो मुझे लगता है कि हम बाकी एक किसी की कहानी को बहुत अंदर तक समझेंगे. Friends, we're going to have Rajiv and Deepak sir and Fazila around for some time now. I think we should move to the roundtable interactions and the photo op first, of course. Some of you all are going to catch flights and head back to your respective cities, so we're going to kind of take care of the timelines. Can I have help in... do we have that on cue, Sonal? Yeah. जज्बात, ऐसे कोई एक दो जज्बात लेके सामने नहीं आने वाला है, एक जो एक इंसानी जज्बात होते हैं, जो कि आप में, मुझ में, हम सब में बहुत सिमिलर हैं, बहुत कॉमन हैं, हम खुश भी होते हैं, हम दुखी भी होते हैं, हमारी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव होते हैं, हमारी ज़िंदगी में निराशा होती है, यू नो अचीवमेंट्स होती हैं, फेलियर्स होते हैं. आई थिंक इसीलिए हम इंसान जो हैं एक दूसरे से जुड़ते हैं. तो ये शो इन्हीं जज्बातों के बारे में है, ये शो उन लोगों के बारे में है जो जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कोई मुकाम हासिल किया है, जिन लोगों ने गहराई देखी है, जिन लोगों ने उतार चढ़ाव देखे हैं, जिन लोगों ने मेहनत की है, जिन लोगों ने फेलियर्स देखे हैं, सक्सेस देखी है, उनसे हमें
मैं ये नहीं कहूँगा कि सीखना चाहिए हर, क्योंकि हर इंसान अपनी ज़िंदगी से बहुत कुछ सीखता है। हम प्रभावित ज़रूर होंगे, कहीं ना कहीं शायद इन लोगों को देखकर हमें इस बात की एक सेटिस्फैक्शन होगी कि यार इनकी ज़िंदगी भी तो हमारी ऐसी है, इसने भी तो फेलियर देखा है, ये इसने भी तो, इसकी जेब में पैसे नहीं थे कभी और वाकई नहीं थे इसके पास में, ये फिर भी आगे बढ़कर आया, मैनेज किया इसने। सो आई थिंक इट्स गोइंग टू बी वेरी ऑनेस्ट, बहुत सीधे दिल से एक शो बनाने की कोशिश है, देखते हैं हम कितना बना पाते हैं, बट एक बहुत ही ऑनेस्ट शो है। मैं बहुत उत्साहित हूँ कि मैं तकरीबन 6 साल के बाद मैं एक शो होस्ट करूँगा, उत्साहित हूँ और घबराया हुआ भी हूँ कि मैं कैसे, क्या मैं ढंग से कर पाऊँगा, क्या मैं जो सोचा है मैंने क्या मैं वो निकाल पाऊँगा, क्या मैं उभार पाऊँगा वो सारे इमोशंस, बट लेट्स सी, समय बताएगा। बट यस, मुझे बहुत खुशी है कि मैं ये शो होस्ट कर रहा हूँ, बिकॉज मेरे लिए मुझे लगता है कि एक माइलस्टोन रहेगा ऐसा, आज तो मैं कह सकता हूँ, देखेंगे 2 महीने बाद ये माइलस्टोन बनता है कि नहीं बनता। मैं क्लियर कर दूँ सबको कि ये शो किसी की पोल खोलने के लिए शो नहीं है, ये शो है जज्बातों को खोलने के लिए, ये वो शो है जहाँ पर हम लोगों को समझेंगे, देखेंगे, उनकी ज़िंदगी को सेलिब्रेट करेंगे, और जो कुछ अब कुछ मुद्दे रहे होंगे किसी की ज़िंदगी में, जहाँ पर जो विवादों में हो, उन मुद्दों को भी पर भी बातचीत करेंगे, और लेकिन किसी की पोल खोलना मेरा मकसद नहीं है शो में। मुझे लगता है कि वैसे बहुत कम शो होते हैं जहाँ पर आप पोल खोलने के लिए शो नहीं बना रहे हो, या आप किसी विवाद खड़ा करने के लिए कोई शो बना रहे हो, या किसी फॉर्मेट पर शो नहीं बना रहे, बहुत कम ऐसे शो बनते हैं। तो इस शो की सबसे खास बात यह है कि आप उस नामचीन इंसान के पीछे का जो आम इंसान है उससे रूबरू होंगे, और उसके थ्रू रूबरू होंगे जो खुद बहुत आम होगा होस्ट की चेयर पर। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे जज्बात को अपना समय देंगे, हमारे जज्बात को समझेंगे, और हमारे जज्बात को आप इंजॉय करेंगे। जी टीवी पर 5 मई से हर सैटरडे संडे को, शनिवार और रविवार को शाम 7 बजे से 8 बजे तक जज्बात।